अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं तौसीफ़ खान वेलकम करता हूं आपको बजीज जोन में। फ्रेंड्स, ये एक और हमारा कॉकटेल का पेयर है। ये इसकी पर्ल की फ़ीमेल है और ग्रे का मेल है। और ये ग्रे का मेल भी जो है कंप्लीट जो है ये बड़ा हो चुका है। ये मादा थोड़ी सी छोटी है, इससे 15 से 16 महीने की है। जैसा कि आप जानते हैं 18 महीने के अंदर कॉकटेल जो है ब्रीडिंग के लिए तैयार हो जाता है। मगर इसमें जो अभी मादा जो है टोटल जो है हीट में आ रही है और ये मैटिंग वगैरह भी कर रहे हैं, तो हम इसमें भी ब्रीडिंग बॉक्स लगा देंगे क्योंकि ये अब तैयार हो गए तकरीबन। तो हम मट्टी की तैयारी करते हैं और कैसे लगाते हैं वो भी आपको दिखाएंगे। ये दोस्तों, ये कुलिया हमने जो है ये तार बांध लिया है, डबल वायर बांधा है ये, और एक इधर से बांधा है एक इधर से बांधा है, क्योंकि ये जो कुलिया है, ये जो मटकी है बहुत बड़ी होती है ऐसा लग रही है आपको। और ये सुराख भी बड़ा करना ज़रूरी है क्योंकि बहुत कंफर्टेबल फील करता है जब नर पहली दफ़ा अंदर जाता है तो फिर मादा उसके पीछे आती है। और अगर छोटा सुराख होगा तो डायरेक्ट कूदेंगे ये लोग, और जो आपके अंडे इधर रखे हुए होंगे तो उस पर ये डायरेक्ट कूद जाएंगे, तो वो अंडे आपके जो है डैमेज हो जाते हैं। और ये देखें, ये थोड़ा सा मोर्टीन का ये डीडीटी वो पाउडर डालना है मोर्टीन का, ताकि कीड़े वगैरह ना पड़े ज़्यादा इस कुलिया में। तो देख सकते हैं थोड़ा बहुत हमने छिड़क दिया डीडीटी इसमें, ताकि फर्स्ट टाइम लगा रहे हैं। ये हमने कुलिया इसमें लगा दी है, ये देख सकते हैं आप फ्रेंड्स। और जो है ये जोड़ा बैठ गया इसके ऊपर आके, क्योंकि ये जो है थोड़ा मानूस है मेरे से, तो इसने इतना परेशान नहीं किया। ये जो मैंने मटकी जो बांधी है इसको भी डबल तार से बांधा है, आप देख रहे हैं। और नीचे भी एक तार लगा दिया सपोर्ट के लिए, बहुत भारी मटकियाँ होती हैं। तो अब जैसे ये ब्रीडिंग करेंगे तो मैं आपको फिर दिखाऊँगा। तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।